वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारे पास निसान अल्टीमा कस्टमर कंप्लेन है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है और मॉडल 2006 मॉडल है। मैं चेक करवाता हूँ। वायर टाइट कर जी। ये तो हमने टेक्नोस के इसका कोयलों का कोड आ रहा है, तो एक में करंट आ रहा है 102 और 4 में बिल्कुल करंट नहीं आ रहा है। ये एक में आ रहा है, इसमें बिल्कुल बस मार बस। तो जो 4 नंबर कोयले जिधर सिग्नल आना चाहिए उधर इसका डायरेक्ट करता आ रहा है ये। तो ये तो बिल्कुल शॉर्ट है और एक में इसमें फल्स आ रही है, दोनों में फल्स नहीं आ रहे। तो इसका जो मसला इसका ECM है। तो ये इसका ECM है, ये वाला जो IC है ये चारों कोयल इंजेक्टर को दोनों को काम करता है। ये इसका शॉर्ट है, ये फुल हीट भी हो रहा है। ठीक है, तो अभी इंशाल्लाह इसको ECM हम चेंज करेंगे क्योंकि IC हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो इसका पूरा ECM चेंज करेंगे, फिर उसका ब्लेज़र का सिस्टम भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कैसे इसको प्रोग्राम करना है। ये नया कंप्यूटर, तो अभी इसको हम को लेते हैं। इसका जो IC है ये इसका पुराना वाला है। अच्छा, तो इसका जो IC का जो लोकेशन है ब्लेज़र की, ये मेन प्रोसेसर के साथ ये 93C66, ये इसका नंबर है। अभी ये इसका अपना है गाड़ी का जो मोबिलाइज़र है, ये IC उतार के इसमें लगाएंगे तो इंशाल्लाह गाड़ी हमारा स्टार्ट होगी विदाउट प्रोग्राम। अच्छा, ये जो है ना प्रोग्राम वाला है और इसमें लगाना ये नहीं हुआ है। इसको खोल लेते हैं। ये लग चुके हैं, अभी गाड़ी को करते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं अभी कंप्यूटर हमने लगा दिए। अभी सिक्योरिटी लाइट जो है ना बंद है। ठीक है, अभी करते हैं स्टार्ट। माशाल्लाह बिल्कुल क्लियर होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। फिलहाल खुदा अमान।